इस वीडियो में एक ऐसी बर्ड के बारे में जानने जा रहे हो। हम बात करें हुड डेट पिटूही के बारे में, जो कि दुनिया का पहला और एकमात्र जहरीला पक्षी है। अगर आप इसे छूते हो तो आपके लिए बहुत ही घातक है, क्योंकि इसके अंदर बेटाटॉनिक्स नामक न्यूरोटॉनिक्स पाया जाता है, जो कि प्रकृति में पाए जाने वाला एक अत्यधिक विषैला यौगिक है, जो कि इंसानों के लिए पैरालाइसिस और मृत्यु का कारण बनता है। दरअसल यह बेटाटॉनिक्स यौगिक को खुद नहीं बनाते हैं, बल्कि वह इसे अपने आहार से प्राप्त करते हैं। आमतौर पर यह जानवर और कीड़ों से जहर प्राप्त करते हैं, जिन्हें वह खाते, खास कर जहरीले कीड़े से।